हेलो, वेलकम टू ट्राई टेक। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये बेल को बजा दीजिए, क्योंकि नई वीडियो आने से पहले आपको पता चल जाए। आप नई वीडियो आने के बाद आपको पता चल जाएगा। और हमारे इंस्टाग्राम पे और हमारे इंस्टा और ट्विटर और फेसबुक पे हमको फॉलो कीजिए और हमारी वीडियो को शेयर कीजिए। हमारे चैनल को थोड़ा आगे बढ़ाइए और सपोर्ट कीजिए। आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ऐप बताने वाला हूँ जिसके अंदर अगर आप होस्टिंग या कोई कॉमेडी या वाइन्स का चैनल खोल रहे हो तो आपको यह ऐप बहुत हेल्पफुल होगा, क्योंकि यहाँ पर एकदम फ्री में आपको बहुत भारी साउंड इफेक्ट मिल जाते हैं। कुछ फालतू है, कुछ आपके यूज़फुल है। अगर आप इसको बनाना चाहते हैं तो यूज़फुल बना सकते हैं, अगर वो फालतू अगर दिमाग लगा के। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। ये ऐप का इंटरफेस कुछ ऐसा दिखता है, आप देख सकते हैं। इस पर थैनोस बने हुआ है इसके लिए, क्योंकि इसमें एंड गेम के कुछ डायलॉग हैं। इसके लिए ये इसका ऐसा दिखता है। इसको ओपन करते हैं। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे मिल जाते हैं। एग्जाम्पल मैं 2-3 सुनाता हूँ, क्योंकि ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करता हूँ मैं। ओके सॉरी दोस्तों, ये देखो रॉन्ग, और ये आप देख सकते हैं बहुत सारी इसमें मैगी आती है। अब बीवी जो बूम बाम है वो अपने पहले वाली वीडियो में ये यूज़ करते थे। अभी आप देख सकते हैं ये बच्चों वाली, और इसमें बहुत सारी मैगी आती है जिसके आपके वीडियो में बहुत हेल्पफुल रहेंगी। तो वीडियो को यहाँ ख़त्म करते हैं, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं खींचते हैं। और हाँ, एक ज़रूरी बात तो बताना ही भूल गया कि आप इसको सेव कैसा करेंगे। सेव करने के लिए आपको देखो, कोई भी आपको एक फ़ोल्डर में जाने का है। फ़ोल्डर में जाने के बाद जैसा मुझे ये डाउनलोड करने का है। तो इस पर मैं लॉन्ग क्लिक करूँगा। वापस से देखो, इस पर मैं लॉन्ग क्लिक करूँगा। फिर आप देखिए यहाँ सेव टू डिवाइस, शेयर साउंड, आप किसी को शेयर कर सकते हैं और बहुत कुछ है। रिंगटोन रख सकते हैं। हमको अपने वीडियो में यूज़ करने का है, इसके लिए हम इसको सेव करेंगे। सेव टू करेंगे, फिर सेव टू रिंगटोन, सेव टू नोटिफिकेशन, क्या बोलते हैं, सेव हमको अगर वीडियो में रखने का तो यहाँ सेव टू स्टोरेज कीजिए फर्स्ट वाले, और कोई भी फोल्डर में सेव कर दीजिए। जैसा मैं करता हूँ काइंड मास्टर कहाँ है, अब किसी में भी सेव कर सकते हैं। मैं फिर मेरा गो पे क्लिक करूँगा, म्यूज़िक पे कन्फर्म, ख़त्म। आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, क्योंकि इस पर व्यूज़ नहीं आ गए और सब्सक्राइबर भी नहीं हो गए। और हमारा मोटिवेट कीजिए हमको। वीडियो को ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो बस इतनी थी। आपकी मैं बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो लाऊंगा। रोज़ तो नहीं होंगी, मगर ज़रूर लाऊंगा, 2 दिन के अंदर लाऊंगा, क्योंकि थोड़ा काम रहता है, स्कूल जाने का रहता है। आज की वीडियो ख़त्म करते हैं, चलिए। अस्सलाम वालेकुम, आदाब और